ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਇਸ ਬੁਲੇਟਿਨ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਮੈਂ ਹਾਂ ਤਰਨਜੀਤ ਕੌਰ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਫਰੈਂਕਸ ਟੀਵੀ ਕੈਨੇਡਾ। ਆਓ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਨਜ਼ਰ ਮਾਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਅੱਜ ਦੀਆਂ ਚੋਣਵੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਤੇ। ਸਿੱਧੂ ਨਾਲ ਆਰ ਪਾਰ ਦੀ ਲੜਾਈ ਵਿੱਚ ਕੈਪਟਨ, ਸੋਨੀਆ ਗਾਂਧੀ ਨਾਲ ਜਲਦ ਕਰਨਗੇ ਮੁਲਾਕਾਤ। ਮਮਤਾ ਬੈਨਰਜੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੰਪੂਰਨ ਲਾਕਡਾਊਨ ਨਾਲ ਰੋਜ਼ੀ ਰੋਟੀ ਤੇ ਪਵੇਗਾ ਅਸਰ। ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਸਵਾਰੀਆਂ ਨਾਲ ਭਰੀ ਬੱਸ ਵਿੱਚ ਬੰਬ ਧਮਾਕਾ, 11 ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮੌਤ। ਅਮਰੀਕਾ ਵਿੱਚ 1 ਸਾਲ ਤੋਂ ਦਫ਼ਨ ਹੋਣ ਦੇ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚ ਹਨ ਕੋਰੋਨਾ ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਦੀਆਂ ਲਾਸ਼ਾਂ। ਤੇ ਓਨਟਾਰੀਓ ਵਿੱਚ ਸਟੇ ਐਟ ਹੋਮ ਪਾਬੰਦੀਆਂ ਜੂਨ ਤੱਕ ਰੱਖੀਆਂ ਜਾਣਗੀਆਂ ਜਾਰੀ। ਤੇ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਖਬਰਾਂ ਦਾ ਵਿਸਥਾਰ ਤੇ ਕੁਝ ਹੋਰ ਖਬਰਾਂ। ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਹੁਣ ਸਾਬਕਾ ਮੰਤਰੀ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਨਾਲ ਆਰ ਪਾਰ ਦੀ ਲੜਾਈ ਲੜਨ ਦੇ ਮੂਡ ਵਿੱਚ ਹਨ। ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕੀ ਸੂਤਰਾਂ ਦਾ ਮੰਨਣਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਵਜੋਤ ਸਿੱਧੂ ਨੇ ਲਗਾਤਾਰ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਖਿਲਾਫ਼ ਬਰਗਾੜੀ ਅਤੇ ਕੋਟਕਪੂਰਾ ਪੁਲਿਸ ਫਾਇਰਿੰਗ ਕੇਸ ਵਿੱਚ ਸਿੱਟ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਨੂੰ ਹਾਈਕੋਰਟ ਵੱਲੋਂ ਖਾਰਿਜ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੋਰਚਾ ਖੋਲਿਆ ਹੈ, ਉਸ ਤੋਂ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਕਾਫ਼ੀ ਨਾਰਾਜ਼ ਹਨ। ਉਹ ਛੇਤੀ ਹੀ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਵਿੱਚ ਕਾਂਗਰਸ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸੋਨੀਆ ਗਾਂਧੀ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਨ। ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕੀ ਸੂਤਰਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਸੰਭਾਵਿਤ ਤੌਰ ਤੇ ਹੁਣ ਕੈਪਟਨ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਕੈਬਨਿਟ ਵਿੱਚ ਸਿੱਧੂ ਕਾਰਨ ਖਾਲੀ ਪਏ ਮੰਤਰੀ ਅਹੁਦੇ ਨੂੰ ਭਰਨ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਵੀ ਲੈ ਲਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹ ਛੇਤੀ ਹੀ ਇਸ ਦੀ ਮਨਜ਼ੂਰੀ ਕਾਂਗਰਸ ਹਾਈਕਮਾਨ ਤੋਂ ਲੈ ਲੈਣਗੇ। ਕੈਪਟਨ ਨੇ ਅਜੇ ਤੱਕ ਸਿੱਧੂ ਵੱਲੋਂ ਦਿੱਤੇ ਅਸਤੀਫੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੈਬਨਿਟ ਮੰਤਰੀ ਅਹੁਦੇ ਨੂੰ ਇਸ ਲਈ ਨਹੀਂ ਭਰਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸਨ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਸਿੱਧੂ ਨਾਲ ਤਾਲਮੇਲ ਬੈਠ ਜਾਵੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਮੰਤਰੀ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ। ਪਰ ਹੁਣ ਕੈਪਟਨ ਅਤੇ ਸਿੱਧੂ ਵਿਚਾਲੇ ਸੁਲਾਹ ਦੇ ਲੱਛਣ ਲਗਭਗ ਖਤਮ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੈਬਨਿਟ ਮੰਤਰੀਆਂ ਨੇ ਸਿੱਧੂ ਖਿਲਾਫ਼ ਬਿਆਨਬਾਜ਼ੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਉਸ ਤੋਂ ਸਾਫ਼ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਹੁਣ ਕੈਪਟਨ ਆਰ ਪਾਰ ਦੀ ਲੜਾਈ ਦੇ ਮੂਡ ਵਿੱਚ ਹਨ। ਕਾਂਗਰਸ ਵਿੱਚ ਮੰਨਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਕੈਬਨਿਟ ਵਿੱਚ ਛੇਤੀ ਹੀ ਫੇਰਬਦਲ ਦੇ ਆਸਾਰ ਬਣ ਸਕਦੇ ਹਨ। ਕੁਝ ਵਿਧਾਇਕਾਂ ਨੇ ਦਿੱਲੀ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਚੱਕਰ ਲਾਉਣੇ ਵੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਹਨ। ਪੰਜਾਬ ਕਾਂਗਰਸ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸੁਨੀਲ ਜਾਖੜ ਵੀ ਸਰਗਰਮ ਦੱਸੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਨ। ਕੋਵਿਡ-19 ਦੇ ਵੱਧ ਰਹੇ ਪ੍ਰਕੋਪ ਕਾਰਨ ਇਸ ਸਮੇਂ ਸਰਕਾਰੀ ਰਜਿੰਦਰਾ ਹਸਪਤਾਲ ਵਿੱਚ ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਵੱਧ ਰਹੀ ਹੈ। ਕੋਰੋਨਾ ਦੇ ਲੈਵਲ 2 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਲੈਵਲ 3 ਦੇ ਖਤਰੇ ਨੂੰ ਦੇਖਦਿਆਂ ਸਰਕਾਰੀ ਰਜਿੰਦਰਾ ਹਸਪਤਾਲ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ ਵਿੱਚ ਆਕਸੀਜਨ ਦੀ ਸਮੱਸਿਆ ਨਾਲ ਜੂਝ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਭਵਿੱਖ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰਦਿਆਂ ਲੋਕ ਸਭਾ ਮੈਂਬਰ ਪਰਨੀਤ ਕੌਰ ਨੇ ਆਪਣੇ ਸਾਂਸਦ ਫੰਡ ਵਿੱਚੋਂ 1 ਕਰੋੜ ਰੁਪਏ ਜਾਰੀ ਕੀਤੇ ਹਨ। ਸੋਮਵਾਰ ਨੂੰ ਕੁਆਰੰਟੀਨ ਟਾਈਮ ਪੂਰਾ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ ਲੋਕ ਸਭਾ ਮੈਂਬਰ ਪਰਨੀਤ ਕੌਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ 3 ਹਫ਼ਤਿਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦੁਬਈ ਦੀ ਇੱਕ ਕੰਪਨੀ ਸਰਕਾਰੀ ਰਜਿੰਦਰਾ ਹਸਪਤਾਲ ਵਿਖੇ ਆਕਸੀਜਨ ਪਲਾਂਟ ਸਥਾਪਿਤ ਕਰੇਗੀ। ਇਸ ਪਲਾਂਟ ਵਿੱਚ ਰੋਜ਼ਾਨਾ 200 ਸਿਲੰਡਰ ਭਰਨ ਦੀ ਸਮਰੱਥਾ ਹੋਵੇਗੀ, ਜਿਸ ਨਾਲ ਹਸਪਤਾਲ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੂੰ ਕੋਵਿਡ-19 ਦੇ ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਸੰਭਾਲਣ ਵਿੱਚ ਸਹਾਇਤਾ ਮਿਲ ਸਕੇਗੀ। ਮੇਅਰ ਸੰਜੀਵ ਸ਼ਰਮਾ ਬਿੱਟੂ ਨਾਲ ਲੋਕ ਸਭਾ ਮੈਂਬਰ ਪਰਨੀਤ ਕੌਰ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਨ ਆਏ ਸਮਾਜ ਸੇਵੀ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਕੋਰੋਨਾ ਵਾਰਡ ਵਿੱਚ ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਸੰਭਾਲਣ ਵਾਲੇ ਮਲਟੀ ਟਾਸਕ ਵਰਕਰਾਂ ਨੂੰ ਵਿੱਤੀ ਸਹਾਇਤਾ ਦੇਣ ਲਈ ਇੱਕ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਤੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਹਨ। ਹਰੇਕ ਮਲਟੀ ਟਾਸਕ ਵਰਕਰ ਨੂੰ 3,000 ਰੁਪਏ ਪ੍ਰਤੀ ਮਹੀਨਾ ਮਾਣ ਭੱਤਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇਗਾ। ਲੋਕ ਸਭਾ ਮੈਂਬਰ ਪਰਨੀਤ ਕੌਰ ਨੇ ਸਮਾਜਿਕ ਸੰਗਠਨਾਂ ਦੇ ਸੁਪਰਾਲੇ ਦੀ ਸ਼ਲਾਘਾ ਕਰਦਿਆਂ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਕਿ ਉਹ ਕੋਰੋਨਾ ਮਹਾਂਮਾਰੀ ਨੂੰ ਜਿੱਤਣ ਤੱਕ ਮਲਟੀ ਟਾਸਕ ਵਰਕਰਾਂ ਲਈ ਹਰ ਮਹੀਨੇ 1 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦੀ ਗ੍ਰਾਂਟ ਦੇਣਗੇ। ਪੱਛਮੀ ਬੰਗਾਲ ਦੀ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਮਮਤਾ ਬੈਨਰਜੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸੂਬੇ ਵਿੱਚ ਕੋਵਿਡ-19 ਨੂੰ ਕਾਬੂ ਕਰਨ ਲਈ ਸਖ਼ਤ ਕਦਮ ਚੁੱਕੇ ਗਏ ਹਨ, ਪਰ ਜੇ ਸੰਪੂਰਨ ਲਾਕਡਾਊਨ ਲਾਇਆ ਗਿਆ ਤਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਰੋਜ਼ੀ ਰੋਟੀ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਹੋਵੇਗੀ। ਹਰ ਵਿਅਕਤੀ ਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਵਤੀਰਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਪੂਰੇ ਸੂਬੇ ਵਿੱਚ ਲਾਕਡਾਊਨ ਲੱਗਾ ਹੋਵੇ। ਸੂਬੇ ਵਿੱਚ ਸਥਿਤੀ ਸ਼ਾਂਤੀਪੂਰਨ ਹੋਣ ਦਾ ਦਾਅਵਾ ਕਰਦਿਆਂ ਬੈਨਰਜੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਚੋਣਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹਿੰਸਾ ਸੰਬੰਧੀ ਫਰਜ਼ੀ ਵੀਡੀਓ ਫੈਲਾਉਣ ਵਾਲਿਆਂ ਖਿਲਾਫ਼ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰੇਗੀ। ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੁਫ਼ਤ ਟੀਕਾ ਲਾਉਣ ਦੀ ਅਪੀਲ ਕਰਦਿਆਂ ਬੈਨਰਜੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਟੀਕਾਕਰਨ ਲਈ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਕੋਈ ਫੀਸ ਨਹੀਂ ਲਵੇਗੀ। ਆਪਣੀ ਨਵੀਂ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਮੰਤਰੀ ਮੰਡਲ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਬੈਠਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਪੱਤਰਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ, ਅਸੀਂ ਸਖ਼ਤ ਕਦਮ ਚੁੱਕੇ ਹਨ। ਸੂਬੇ ਵਿੱਚ ਕੋਵਿਡ-19 ਦੇ ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਲਈ ਹਸਪਤਾਲਾਂ ਵਿੱਚ ਬਿਸਤਰਿਆਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਵਧਾ ਕੇ 30,000 ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਸੂਬੇ ਦੇ ਸਾਰੇ ਮੈਡੀਕਲ ਕਾਲਜ ਹਸਪਤਾਲਾਂ ਨੂੰ ਆਕਸੀਜਨ ਪਲਾਂਟ ਲਾਉਣ ਲਈ ਵੀ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਬਿਸਤਰਿਆਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਵਧਾਉਣ ਦੀ ਛੋਟ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸੰਪੂਰਨ ਲਾਕਡਾਊਨ ਨਾਲ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਦਿਹਾੜੀਦਾਰ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਦੀ ਰੋਜ਼ੀ ਰੋਟੀ 'ਤੇ ਅਸਰ ਪਵੇਗਾ। ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਈਦ ਮੌਕੇ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਸਮੂਹਾਂ 50 ਤੋਂ ਘੱਟ ਲੋਕਾਂ ਵਿੱਚ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨ ਦੀ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ। ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਕੇਂਦਰ ਤੋਂ ਬੰਗਾਲ ਲਈ 3 ਕਰੋੜ ਟੀਕੇ ਮੰਗੇ ਹਨ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚੋਂ 1 ਕਰੋੜ ਨਿੱਜੀ ਹਸਪਤਾਲਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੇ ਜਾਣਗੇ। ਓਨਟਾਰੀਓ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ ਵਿੱਚ ਸਟੇ ਐਟ ਹੋਮ ਆਰਡਰਸ ਦੇ ਹੁਕਮ ਜਾਰੀ ਰੱਖਣ ਦੀ ਸਲਾਹ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਇਸ ਨਾਲ ਹੁਣ ਸਟੇ ਐਟ ਹੋਮ ਆਰਡਰਸ ਜੂਨ ਤੱਕ ਵਧਾਏ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹਨ।
यह भी आख्या जा रहा है कि इन्होंने हुक्मों में उदों तक ढिल ना दी जाए जदों तक प्रोविंस में कोविड 19 के मामलों में कमी नहीं आ जाती। हेल्थ मंत्री क्रिस्टीन एलियट वालों इस संकेत दिता गया है कि तीजी वेव विच कोविड 19 मामलों में हुए वाधे दौरान लाई गई पाबंदियां वापस लैन का अजे सही समा नहीं आया। उन्होंने आख्या कि अगला कोई भी फैसला लैन तो पहला प्रोविंस चाहता है कि कोविड 19 के मामलों में काफ़ी कमी आ जाए तो अगले हुक्मों में ढिल देने तो पहला ICU एडमिशनस में भी कमी आनी जरूरी है। सोमवार को क्वींस पार्क विखे पत्रकारों नाल गलबात करदिया होया एलियट ने आख्या कि मैडिकल माहिर इस गल नूं लैके स्पष्ट हैं कि सानू अजे स्टे एट होम हुक्म जारी रखने चाहिए हैं। प्रोविंशियल हैल्थ एडवाइजर्स का यह भी मनना है कि लोकल मैडिकल अफसर की सलाह ठीक है। उन्होंने प्रीमियर डग फोर्ड को पत्र लिख के एमरजेंसी हुक्मों में वाधा करने की मांग की। उन्होंने आख्या कि स्पष्ट हो चुका है कि पाबंदियों में किसी भी किस्म की ढिल नाल कोविड 19 के मामलों में पिया मोड़ा मुक जाएगा तो मुड़े मामले वधन लगनगे। इस पत्र उत्ते काउंसिल ऑफ ओंटारियो मैडिकल ऑफिसर्स ऑफ हैल्थ वालों भी दस्तखत किए गए हैं। सोमालिया की राजधानी मोगादिशु में अतवादी हमले में दो पुलिस मुलाजमान सने 6 लोगों की मौत हो गई और 6 होर जख्मी हो गए। एक घटना मोगादिशु के बाबेरी जिले में एतवार शाम एक थाना नेड़े वापरी। पुलिस बुलारे सादिक अदेन अली ने दसिया कि इस हमले में मरण वाले लोगों में बाबेरी जिला पुलिस के कमांडर अहमद बाशने और वालियो अडे पुलिस डिवीजन के डिप्टी कमांडर अब्दी बासिद भी शामिल हैं। अली ने कहा कि असं इस गल की पुष्टि कर सकते हाँ कि अतवादी बंब धमाके में दो सीनियर पुलिस अधिकारियों 3 फौजियों एक स्थानक वासी सने 6 लोगों की मौत हो गई और शाम तक 6 लोग जख्मी हुए सन। दुनिया के वक्-वक् हिस्सों में कोरोना वायरस का ग्राफ लगातार बढ़ता जा रहा है। अमरीका के न्यूयॉर्क शहर में कोरोना संबंधी मामले पिछले साल सिखर से सन। उदों हालात यही सन कि प्रशासन को कोविड मरीजों की लाशों फ्रीजर ट्रकों में रखना पड़ा। हुण करीब एक साल बीत जाने मगरों भी कई लाशा अजे भी फ्रीजर ट्रकों में पईआं हन अते इन्हां नूं दफन नहीं किया गया है। एक स्थानक मीडिया रिपोर्ट मुताबिक स्थानक प्रशासन ने इस गल नूं मन्निया कि करीब 750 लाशा हाले भी स्टोर पईआं हन जबकि उन्हां नूं दफन किए जाना बाकी है। हुण हौली हौली इन्हां लाशा नूं दफन करना शुरू किया जा रहा है। न्यूयॉर्क शहर में स्थित हार्ट आइसलैंड सब तो वड्डा कब्रिस्तान है जिथे गरीबां जां अनजाण लोकां दीआं लाशां नूं दफनाया जांदा है। हुण जिहड़ियां लाशां दफन होण दा इंतजार कर रहीआं हन उन्हां नूं इत्थे लिआंदा जावेगा। हुण स्थानक प्रशासन वालों इन्हां मृतक लोगों के परिवारों नाल संपर्क करन दी कोशिश की जा रही है। स्थानक अधिकारियों मुताबिक पिछले साल मार्च अप्रैल महीने में न्यूयॉर्क कोरोना वायरस नाल बुरी तरह प्रभावित सी। अजे विच जदों लगातार लोगों की मौत हो रही थी उदों काफ़ी लाशों नूं स्टोर कर दिता गया सी क्योंकि कई परिवार अपने प्यारियों नूं सही ढंग नाल विदा करना चाहते सन। हुण करीब एक साल बाद अमरीका कोरोना वायरस की मार तो उभर रहा है पर हाले भी संकट बरकरार है। अमरीका ही कोरोना की मार चलन वाले सब तो वड्डा देश है। कोरोना कारण अमरीका विच करीब 6 लाख मौत दर्ज की गई हैं जबकि इतने हाले भी 64 लाख एक्टिव मामले हैं। टोरंटो के सारे प्राइवेट इंडिपेंडेंट स्कूलों नूं बंद करने के हुक्म जारी किए गए हैं। टोरंटो पब्लिक हैल्थ वालों सोमवार को सैक्शन 22 तहत जारी किए गए इन्होंने हुक्मों में इन्होंने स्कूलों से होर विद्यक अदारों को सिर्फ इन परसन क्लासा ही नहीं सगो इन परसन अटेंडेंस घटाने आख्या गया है। यह कदम कोविड 19 के प्रसार को रोकने चुकया गया है। बाथसर स्ट्रीट के लॉरेंस एवेन्यू नेड़े प्राइवेट स्कूलों में दाखिल हो रहे तो उन्होंने छड़ रहे बच्चों की रिपोर्टा मिलने तो बाद नोटिस जारी किया गया है। स्कूलों का कहना है कि बच्चे क्लासा अटेंड कर नहीं सी आ रहे सगो स्कूल विच धार्मिक सेवावां करन आ रहे सन पर फिर भी सेहत अधिकारियों का कहना है कि विद्यार्थियों की हाजिरी वध तो वध घटाउण की हदायत दी गई है। करोना इन्फेक्शन के प्रकोप नाल परचून खेतर के प्रभावित रहन अते दुकानदारां दा किराया छड्डन की मजबूरी कारण वित्तीय साल 2020-21 दौरान शॉपिंग माल मालकां की आमदन 50% तक घट गई। रियल एस्टेट डिवेलपर्स अते सलाहकारां मुताबिक देश के करीब 8 प्रमुख शहरां दे शॉपिंग माल दे प्रति महीना किराए विच 4-5% की कमी दर्ज की गई है। हालांकि इस दौरान कई माल्स दे प्रति महीना किराए विच 25% तक गिरावट आई है। ज़्यादातर माल्स मालक आम तौर पर घट्टो घट किराया राशि की गरंटी के कॉन्ट्रैक्ट नाल मुनाफे विच हिस्सेदारी के आधार से दुकाना देंदे हन। कोविड 19 कारण अप्रैल जून 2020 विच लगे राष्ट्रव्यापी लॉकडाउन दौरान माल मालकां ने किराए विच पूरी छोट भी दे दित्ती सी। उन्होंने इस तों इलावा किराएदारां नूं पिछले वित्तीय साल के 9 महीनों दौरान किराए विच छोट भी दित्ती सी।
केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट नूं कहा कि उसने कोविड 19 नाल नजिठण लई न्यास संगत अते भेदभाव रहित टीकाकरण रणनीति तैयार की है अते माहिरां दी सलाह जां प्रशासनिक तजर्बे की कमी विच बहुत ज़्यादा कानूनी दखलअंदाजी के खराब नतीजे हो सकते हैं भावें यह दखलअंदाजी नेक नीयत नाल की गई होवे। इस दे कारण डॉक्टरां विज्ञानियां माहिरां ते कार्यपालिका दे कोल इस मामले ते नवीनताकारी हल लभण लई खास गुंजाइश नहीं बचेगी। केंद्र ने कहा कि कार्यकारी नीति के रूप में जिन्ना खराब अते विशेष हालातों में टीकाकरण मुहिम शुरू की गई है उसनू वेखते हुए कार्यपालिका ते भरोसा किए जाना चाहिए है। केंद्र ने कहा कि सूबा सरकारां अते टीका भी निर्मातावां दे काम विच चोटी दी अदालत नूं कोई दखलअंदाजी नहीं करनी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने कोविड 19 दौरान जरूरी उपकरणां अते सेवावां दी सप्लाई यकीनी बनाउण दे संबंध विच खुद नोटिस लिया सी अते इस मामले विच केंद्र ने 200 पन्नियां दा हलफनामा दाखल किया है। केंद्र ने कहा कि महामारी दे अचानक तेजी नाल फैलण अते टीकियां दीआं खुराकां दी सीमित उपलब्धता दे कारण पूरे देश दा इक वार विच टीकाकरण संभव नहीं है। टीकियां की कीमत का टीकाकरण करवाने वाले ते कोई प्रभाव नहीं पवेगा क्योंकि सारिया सूबा सरकारां ने पहला ही ऐलान कर दिता है कि वह अपने निवासियों का मुफ्त टीकाकरण करनगियां। टीकियां अते दवाइयां की उपलब्धता यकीनी करन लई पेटेंट नूं कानून के तहत लाजमी लाइसेंस व्यवस्था नूं लागू करन दे मामले ते सरकार ने कहा कि मुख्य रुकावट कच्चे माल अते जरूरी उपकरणों की उपलब्धता नाल जूझी है अते इसलिए कोई भी होर प्रवानगी जां लाइसेंस नूं लागू करना तुरंत उत्पादन संभव है कि नहीं बदेगा। सेहत मंत्रालय उत्पादन अते दरामद वधा के रेमडेसिविर की उपलब्धता वधाउण की हर कोशिश कर रहा है। जनता पार्टी के तजर्बेकार नेता अते बारामती लोग सभा सीट तो साबका संसद मैंबर सभाजी राव काकड़े का उम्र संबंधी बीमारियों कारण स्थित उन्हां दी रिहायश ते सोमवार सवेरे देहांत हो गया। वह 90 साल के सन। उन्हां दे परिवार विच उन्हां दी पत्नी ते तीन बच्चे ते उन्हां दे परिवार दे मैंबर हन। काकड़े दे परिवार वालियां ने उन्हां दे देहांत दी जानकारी दित्ती। समाजिक ते सियासी गलियारियां विच लाला साहिब दे नां नाल जाने जाने वाले काकड़े नूं जनता पार्टी दे उम्मीदवार दे रूप विच 1977 अते 1984 विच बारामती तों लोकसभा विच चुणिया गया सी। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी राकांपा दे मुखी शरद पवार ने काकड़े दे देहांत ते सोग प्रगट करदिआं कहा कि बारामती ने एक मजबूत सियासी शख्सियत नूं गुआ दित्ता है। अफगानिस्तान दे दक्षणी जाबुल सूबे दे राजमार्ग ते यात्रियों नाल भरी एक बस विच बंब धमाका होण नाल 11 नागरिकां दी मौत हो गई अते 25 होर जख्मी हो गए। स्थानक सरकार ने सोमवार नूं दस्सिआ कि हादसा ऐतवार देर रात वापरिआ। सरकार वल्लों जारी कीते गए बयान मुताबिक यह घटना शहर सफा जिले विच कल देर वापरी। घटना तो बाद सूबाई पुलिस अते बचाव दल ने जख्मियों नूं कंधार दे स्थानक हस्पताल विच दाखिल कराया। जख्मियों की गिनती बढ़ सकती है क्योंकि कई जख्मियों की हालत गंभीर बनी हुई है। टोरंटो पुलिस ने वीकेंड उत्ते डाउनटाउन में चल रही एक वड्डी पार्टी उत्ते छापा मारिया ते प्रोविंस के एमरजेंसी मैनेजमेंट एंड सिविल प्रोटेक्शन एक्ट तहत 2 दर्जन चार्जिज लाए। 52 डिवीजन की कोविड 19 एनफोर्समेंट टीम नूं हुरोन ते डिडन स्ट्रीट वैसट इलाके विच स्थित एक कमर्शियल बिल्डिंग विच सद्या गया। गुआंढियां वालों इतने उच्ची उच्ची म्यूजिक चलन की शिकायत की गई सी। मौके उत्ते पहुंची पुलिस ने पाया कि इमारत विच 150 दे नेड़े तेड़े लोग सन ते किसी ने भी मास्क नहीं सी पाया होया। कई तो उत्थों चले गए पर पुलिस 24 व्यक्तियों नूं चार्ज करन विच कामयाब हो गई ते मौके तो $13,000 की शराब भी बरामद हुई है। इस वीकेंड पीयर रीजन वालों मिसीगागा विच 32 घंटियां लई मैराथन वैक्सीनेशन क्लीनिक चलाया जाएगा। इसनों डोजिज आफ्टर डार्क का नाम दिता गया है तो इस दौरान इंटरनेशनल सेंटर उत्ते शनिचरवार दोपहरे 12:30 उत्ते शुरू होकर ऐतवार राति 8:30 तक टीकाकरण किया जाएगा। इस दौरान सरकार का टीचा 7600 डोजा लाउंदा है जिन्हों विचों 5000 टीके रात समय लाए जाने की संभावना है। इस इवेंट लई मंगलवार तो शुरू होकर पील रीजन के वैक्सीन पोर्टल उत्ते 18 साल तो वध उम्र का कोई भी शख्स अपॉइंटमेंट बुक करवा सकता है। रीजन के उगे डॉक्टर लॉरेंस लो वालों भी इस मैराथन में सब नूं वध चढ़ के हिस्सा लैण की अपील की गई है। ये भी आख्या जा रहा है कि इस दौरान नामी डॉक्टर ते वैक्सीन एडमिनिस्ट्रेटर्स मौके उत्ते मौजूद रहेंगे। वैस्टर्न रोड ते स्टील्स एवेन्यू वैस्ट उत्ते कई गड्डियां की हुई टक्कर तो बाद एक व्यक्ति अपनी कार विच फस गया। बाद विच टोरंटो फायर वालों उस नूं गड्डी विचों बाहर कढ़िया गया। ट्वीट विच पुलिस ने आख्या है कि उस व्यक्ति नूं गंभीर जख्मी हालत विच हस्पताल ले जाया गया। इस लांघे नूं अजे बंद रखा जा रहा है ते अजे तक स्पष्ट नहीं हो सकिया है कि इस हादसे विच कोई होर भी जख्मी होया है जां नहीं।
घटना वाली थां दियां मिलियां वीडियोस ते पिक्चर्स तो पता लगता है कि इस दौरान घट्टो घट 6 गड्डियां नूं नुकसान पहुंचा है। इस न्यूज बुलेटिन दे स्पॉन्सर सन फ्रेंड्स फर्नीचर। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਅੱਜ ਦੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਦਾ ਇਹ ਬੁਲੇਟਿਨ ਇੱਥੇ ਹੀ ਖਤਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਨਵੀਆਂ ਅਤੇ ਤਾਜ਼ਾ ਤਰੀਨ ਖਬਰਾਂ ਲੈ ਕੇ ਫਿਰ ਤੋਂ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਵਾਂਗੇ। ਤਦ ਤੱਕ ਲਈ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਰਹੋ ਫਰੈਂਡਸ ਟੀਵੀ ਕੈਨੇਡਾ। ਧੰਨਵਾਦ।